ये फैक्ट आपकी गलतफहमी दूर कर देंगे। सबसे पहले अगर आपको भी ये लगता है कि दुनिया का सबसे खतरनाक जानवर कोई शेर, भालू, शार्क या फिर जहरीले सांप वगैरह में से कोई एक होगा, तो माफ करना, आप गलत हो। क्योंकि हमारी दुनिया का सबसे डेंजरस एनिमल इन सभी जानवरों से बहुत ही ज्यादा छोटा है, और वो है एक मच्छर, जिनके कारण दुनिया भर में हर साल ऑलमोस्ट 10 लाख लोग अपनी मौत से मुलाकात करते हैं। नेक्स्ट, वैसे तो सबसे सुरक्षित ट्रांसपोर्टेशन में एयर ट्रेवल नंबर 1 पर आता है, लेकिन एक सर्वे के अकॉर्डिंग 50% पायलट ने खुद से ये एडमिट किया है कि वो प्लेन उड़ाते उड़ाते सो जाते हैं। इनफैक्ट 29% पायलट का तो कहना है कि प्लेन में सोने के बाद जब वो उठते हैं तो उस वक्त उन्हें उनका को पायलट भी सोते हुए दिखाई देता है। तो फिर प्लेन इतनी देर तक किसके भरोसे उड़ता है?